हेलो गाइस, माय नेम इज पीटर व्हाइट शीप। आज हम खेल रहे हैं कार, ऐसे ही कुछ था, कार बॉल। मैं आपको थोड़ा ये समझा देता हूँ, आपको तब भी देख लीजिए। मैं आपको समझा देता हूँ। इसमें गाड़ी को चलाते हुए बॉल को इस बड़े से होल दिख रहा है गाइस, इसमें डालना होता है। मतलब फुटबॉल की तरह ये भी, और ये गाड़ी के साथ। तो आप देख लीजिएगा गाइस, बहुत अच्छी है। आपको डाउनलोड करनी है, लिंक गाइस दे देना। मुझे बोलना ही नहीं आता, मुझे कभी कभार बोलना नहीं आता। आपके लिए देखिए मेरा गेम प्ले। और गाइस आपको पता है, अब उसको गेमर है और जैसे उसके चैनल का नाम है, सबसे पहले तो मैं अपने भाई का चैनल का नाम बताऊँ। मेरे भाई के चैनल का नाम है और देखिए वीडियो और गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कमेंट में लिखना ओपी। बताते हैं कि बहुत अच्छा है। और आप बनाएंगे आपको अभी 55 आपको मैं इतनी देर से कहा था, मैंने वीडियो क्यों नहीं बनाई गाइस। मैं ना बहुत दिन से एडिटिंग ऐप ढूंढ, अब मुझे बीटा है, बहुत अच्छा आता है और बहुत आसान है। बता दो टारगेट रखते हैं 3 डिस्क्रिप्शन में है, आप गेम खेल लीजिएगा, बहुत अच्छी गेम है।